अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। लाडो बैठी है आराम से, खा पी गए, रेस्ट कर रही है। वो आ करो, आ करो, आ करो, आ करो गिंदी। अच्छा, तो अभी मैं आपको अपनी मुर्गियां दिखाता हूँ। वो बैठी हैं, एक बैठी है ये नीचे, ये देखें, ये नीचे चल रही है। ये क्या खा रही है ये देखो। और जो बाकी हैं वो देख, पकड़ूँ ज़रा इनको, मैं पकड़ के दिखाऊँ आप लोगों को। कोशिश करता हूँ लेकिन मुश्किल से आता है। ये जी हमारा डेयरी फार्म। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। बहुत बहुत शुक्रिया।